अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 2025 के इस खतरनाक सैलाब की जिसने टेक्सास के दिलकर काउंटी को हिलाकर रख दिया। 4 जुलाई 2025 को वस्ती टेक्सास में शदीद बारिशें हुई जिसके बाद अचानक सैलाब आया। सिर्फ 45 मिनट में ग्वादर आलूक दरिया की सतह 26 फीट तक बुलंद हो गई। बिनत के इलाके में पानी 29 फीट तक जा पहुंचा, जहां एक समर कैंप से 20 से ज़्यादा बच्चे लापता हो गए। इस दिन 6 फ्लैश फ्लड वार्निंग जारी की गई। 5 जुलाई को मज़ीद इलाकों में एमरजेंसी वार्निंग दी गई। सिर्फ चंद घंटों में इलाके में 4 माह के बराबर बारिश रिकॉर्ड की गई। ज़्यादा से ज़्यादा बारिश 20.33 इंच रिकॉर्ड हुई। यह वाक़या 1976 के बाद अमेरिका का सबसे ख़तरनाक अंदरूनी सैलाब बन गया, जिसमें अब तक 132 अफराद जाँ बहक और 170 लापता हो चुके हैं। 2000 से ज़ायद रज़ाकार रियासती टीमें और मैक्सिको से अमदादी अमला भी मदद के लिए पहुंचा। 850 से ज़्यादा अफराद को रेस्क्यू किया गया। एक तिराक ने अकेले 165 अफराद की जानें बचाई, लेकिन इस सब में हकाम की गफलत सामने आई। काउंटी में कोई फ्लड वार्निंग सिस्टम नहीं था। आवाम को खबरदार करने में कई घंटे तख़ीर हुई। ये भी मालूम हुआ कि कैंप मस्टक की इमारतें फीमा के फ्लड मैप से हटा दी गई थी, जिसने ख़तरा और भी बढ़ा दिया। ये सानिया सिर्फ कुदरती नहीं था बल्कि इंसानी गफलत का नतीजा भी था। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस सैलाब से पहले के टेक्सास की। टेक्सास अमेरिका की दूसरी सबसे बड़ी रियासत है, जो तकरीबन 6,95,662 मरबा किलोमीटर पर रकबे पर फैली हुई है। 2025 तक इसकी आबादी तकरीबन 3 करोड़ 15 लाख के करीब पहुँच चुकी थी, जो कैलिफोर्निया के बाद मुल्क में सबसे ज़्यादा है। ह्यूस्टन, डलास, सान अंतोनियो और ऑस्टिन जैसे बड़े शहर न सिर्फ आबादी बल्कि माशी और तलीमी तरक्की का मरकज़ है। टेक्सास की मैशियत अमेरिका की मजबूत तरीन रियासती मैशियतों में से शुमार होती है, जिसका मजमूई GDP $2 ट्रिलियन से तजावज़ कर चुका है। यहाँ तवानाई ख़ास तौर पर तेल और गैस, टेक्नोलॉजी, ज़राअत, फलाई तहकीक और अला तलीम के शोबे नुमायाँ हैसियत रखते हैं। ऑस्टिन को सिलिकॉन हिल भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ कई बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियाँ कायम हैं। टेक्सास का जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर, हाईवे नेटवर्क, बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे और कारोबार दोस्त माहौल इसे अमेरिका की तेज़ी से तरक्की करती हुई रियासतों में शुमार करते हैं। दोस्तों, ये थी आज तक की वीडियो। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह की मज़ीद वीडियो हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।